सुबह 7 बजे रवाना हो चुका था मैं। जालोर सीपीयू लेने के लिए जा रहा था एंड दूसरी साइड छोटे सरकार एसी की व्यवस्था करवा रहे थे। उसी टाइम कलकुड़ी का वीडियो कॉल आ जाता है जिससे मेरा थोड़ा बहुत टाइम पास हो जाता है। गाड़ी में 2 जनों की सीट रोक ली। मेरा रिएक्शन कुछ ऐसा था। एंड ये है हमारा छोटा सा चिपकू चिपकू ग्राफिक कार्ड। अंकल जी देख रहे हैं बुलडोजर वाली न्यूज। जालोर पहुंचते ही शिव शक्ति नाश्ता सेंटर का डोसा, आहा लाजवाब। डोसा पचाने के लिए थोड़ी सी नींद जरूरी है। तो घर की ओर रवाना हो चुके हैं फिलहाल, और कल का वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर लेना।